ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱞᱟᱵᱷ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? यदि आदिवासी अलग अलग धर्मों में सब चले जाएंगे, कोई हिंदू बन गया, कोई मुसलमान बन गया, कोई क्रिश्चियन बन गया, तो हमारा भाषा, संस्कृति, परब, त्योहार, हमारा सोच, संस्कार सब खत्म हो जाएगा। तो उस हालत में आदिवासी तो बचेगा ही नहीं, उसका अस्तित्व नहीं बचेगा, पहचान नहीं बचेगा, हिस्सेदारी नहीं बचेगा। इसलिए लोग अपनी धर्म को छोड़ के इधर उधर ना जाएं। किधर जा रहे हैं आप? इसलिए आप पर मतलब ज्यादा देखिए, सभी तरफ जा रहे हैं, लेकिन ईसाई तरफ ज्यादा जा रहे हैं। ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱥᱞᱟᱹ ᱥᱮᱫ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱭᱱᱚ ᱥᱮᱫ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱷᱨᱤᱥᱴᱟᱱ ᱥᱮᱫ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱵᱷ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱱᱤᱡᱮ ᱯᱮ ᱟᱫ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱨᱚ ᱯᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱛᱤ ᱠᱟᱞ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱞᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ? 2 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱞᱳᱵᱷ ᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱮ ᱠᱷᱚᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱚᱸᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱫᱟ? ᱢᱚᱴᱮ ᱵᱟᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱫᱟ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱢ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱯᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱨᱚ ᱜᱷᱩᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱛᱟᱯᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱨᱫᱷᱟᱹᱱᱤ ᱛᱟᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ? ईसाई तरफ ज्यादा जा रहे हैं और ईसाई धर्म एक प्रकार से आदिवासियों की भाषा, संस्कृति और जड़ों को तोड़ के खत्म कर रहा है। और ईसाई धर्म को विदेश से भी मदद मिल रही है, माइनॉरिटी का भी फायदा ले रहे हैं और एसटी का भी फायदा ले रहे हैं। तो इसलिए ईसाइयों पर हमारा ज़्यादा चिंता है। और संताल परगना में और एक घटना, दुर्घटना जो चल रहा है कि जेएमएम पार्टी ने वोट बैंक के लिए सारे ईसाई और मुसलमानों को गले लगा लिया है, उनके लिए ही राजनीति कर रहा है। तो सरना धर्म मानने वाले जो आदिवासी हैं, उनके साथ घोर अन्याय रोज पर रोज चल रहा है। उनका रेप हो रहा है, हत्या हो रहा है, जमीन लूट हो रहा है। कहाँ बांग्लादेशी लोग पूरे संताल परगना में भर रहे हैं, ये सबके लिए जेएमएम जिम्मेवार हैं। तो जेएमएम को इससे मतलब नहीं है। जेएमएम को पिता पुत्र को केवल गद्दी से मतलब है, सत्ता से मतलब है, नोट से मतलब है। और पिता पुत्र पांच बार सीएम बन गए, ना हमारा धर्म बचाया, ना भाषा बचाया, ना जमीन बचाया, ना रोजगार बचाया, ना मारांग बुरु बचाया। ये तो पहले भी झारखंड को 3.5 करोड़ में बेचा, अभी मारांग बुरु को बेचा, अभी सीएनटी एसपीटी कानून को तोड़ा, अभी रोजगार सब बाहर के लोगों को दे रहा है। तो ये लोग एक प्रकार से झारखंड को बेचने का काम कर रहे हैं। तो हमारा चिंता ये धर्म का इधर उधर आदिवासी के भटकाव से या प्रलोभन के कारण भी आदिवासी लोग अलग अलग धर्म में चले जाएंगे, तो हमारा जो असली अस्तित्व है, पहचान है, या हमारी जो हिस्सेदारी है, इस पर भारी हमला है। मतलब डीलिस्टिंग होनी चाहिए उससे लोगों को। डीलिस्टिंग होनी चाहिए। और कोई रास्ता? बिल्कुल होनी चाहिए, तभी लोग इधर उधर जाने से रुकेंगे, या जो गए हैं वो भी वापस आएंगे। हम तो चाहते हैं जितने आदिवासी ईसाई बने हैं उनको वापस आना चाहिए, अन्यथा उनके लिए भविष्य में खतरा ही खतरा।